हेलो गाइस, स्वागत है तुम्हारा हमारे चैनल पर। और आज हम बात करेंगे कि टीम रॉकेट को उनका फर्स्ट पोकेमॉन कहां से मिला, यानी कि जेसी को एक अंश और जेम्स को कॉफिंग कहां से मिला, किसने दिया। और आपको बता दूं कि जेसी का एक अंश आर्बॉक में इवॉल्व हो चुका है और जेम्स का कॉफिंग वीजिंग में इवॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों, हमें इस थ्योरी पर रिसर्च करने और इस थ्योरी को बनाने में काफ़ी मेहनत लगा है, तो तुम इस मेहनत का फल इस वीडियो को लाइक करके दे सकते हो। एम करते हैं 5000 लाइक्स के लिए। और हाँ, चैनल पर पहली बार आए हो और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लो और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। सो चलिए आज की इस अमेजिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, आज हमारे पास 3 थ्योरीज हैं, जिनमें से फर्स्ट थ्योरी और सेकंड थ्योरी हमने खुद बनाई है और जो थर्ड थ्योरी है वो हमारे कुछ सब्सक्राइबर ने हमें कमेंट्स में बताए थे। और हाँ, इन सभी थ्योरीज को आप बिल्कुल भी सीरियसली मत लेना, क्योंकि ये सभी फैन मेड थ्योरीज हैं। सो पहली थ्योरी को स्टार्ट करने से पहले हम आपको टीम रॉकेट की थोड़ी सी बैक स्टोरी बताएंगे, क्योंकि थ्योरी नंबर 1 जानने से पहले आपको टीम रॉकेट की थोड़ी सी बैक स्टोरी जानना जरूरी है। तो गाइस, हम टीम रॉकेट की वहाँ तक बैक स्टोरी देखेंगे जब वो बाइसाइकिल गैंग में हुआ करते थे। तो जब जेसी और जेम्स बाइसाइकिल गैंग में थे तब हमें उनके पास कोई भी पोकेमॉन नहीं दिखाया गया था, या फिर हम कह सकते हैं कि उस टाइम पे उनके पास कोई भी पोकेमॉन नहीं था। तो हम मान लेते हैं कि उस समय उनके पास कोई भी पोकेमॉन नहीं था। बट जेम्स के पास ग्राउलिट था, बट उसे वो घर पे छोड़ के आया था। तो हम मान लेते हैं कि जब वो बाइसाइकिल गैंग में थे तब तक उनके पास कोई भी पोकेमॉन नहीं था। और जेसी और जेम्स जब बाइसाइकिल गैंग को छोड़ देते हैं तब उसके बाद वो टीम रॉकेट को ज्वाइन कर लेते हैं। सो अब हम अपनी फर्स्ट थ्योरी को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब जेसी और जेम्स बाइसाइकिल गैंग में थे तब तक उनके पास कोई भी पोकेमॉन नहीं था, पर उसके बाद वो टीम रॉकेट को ज्वाइन कर लेते हैं और फिर उनके पास पोकेमॉन आ जाते हैं। तो शायद जब जेसी और जेम्स ने टीम रॉकेट को ज्वाइन किया होगा तब उन्हें टीम रॉकेट के स्टार्टर पोकेमॉन्स मिले होंगे। तो जैसा कि आपने पोकेमॉन का फायर रेड और पोकेमॉन का लीफ ग्रीन जैसे गेमों को खेला है, तो उसमें आपने देखा होगा कि टीम रॉकेट के ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर्स के पास आपको एक अंश और कॉफिंग देखने को मिलेगा। और हाँ, आपको ये सभी पोकेमॉन देखने को मिलेंगे जो कि अभी आपके स्क्रीन में हैं। तो हो सकता है कि जेसी और जेम्स की पावर के हिसाब से उनको उनके स्टार्टर पोकेमॉन दिए होंगे उनके बॉस जियोवानी ने। तो अब थ्योरी नंबर 2 स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी के सामने एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट करना चाहूँगा। तो गाइस, हमने एक चैनल बनाया है जिसका नाम है क्रॉस मास्टर, और उसमें हम एनिमे और गेम प्ले और भी बहुत सी लाइव स्ट्रीमिंग करा करेंगे। तो जाके उसे सब्सक्राइब कर लेना, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर और आई बटन में भी मिल जाएगी। तो अब हम अपनी सेकंड थ्योरी को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, जब जेसी और जेम्स किसी टीम रॉकेट के मिशन के लिए किसी फॉरेस्ट में गए होते हैं तब वहाँ पर उन्हें 2 जख्मी पोकेमॉन मिलते हैं जो कि होते हैं एक अंश और कॉफिंग। और जैसा कि हमें पता है कि जेसी और जेम्स का दिल कितना साफ है, इसीलिए वो उन दोनों जख्मी पोकेमॉन की हेल्प करते हैं एंड उन्हें हील करते हैं एंड उन्हें कुछ खाने को भी देते हैं, जिसके बाद वो कॉफिंग और एक अंश टीम रॉकेट के साथ यानी कि जेसी और जेम्स के साथ ही रहने लग जाते हैं। तो अब कुछ लोगों के मन में ये सवाल आया होगा कि एक अंश और कॉफिंग तो 2 अलग अलग पोकेमॉन हैं, तो ये एक साथ एक ही जगह जख्मी कैसे मिले यार टीम रॉकेट को। तो गाइज, ये शायद अपने झुंड से बिछड़ गए होंगे। और जब जेसी और जेम्स अपने आर्बॉक और वीजिंग को रिलीज कर देते हैं ताकि वो एक अंश और कॉफिंग के झुंड को सेफ रख सके, उसमें हमें ऑफिशियली दिखा दिया गया है कि एक अंश और कॉफिंग साथ में रहते हैं एंड उनका काफ़ी बड़ा झुंड भी है। तो अब बारी है हमारी थर्ड थ्योरी की, जो कि हमारे कुछ सब्सक्राइबर ने हमें कमेंट्स में बताए थे, तो उनको हमारी तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया। तो थर्ड थ्योरी कुछ ऐसी है कि जेसी और जेम्स को एक अंश और कॉफिंग क्रिसमस के गिफ्ट के रूप में सेंटा से मिले होंगे। तो गाइस, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको इन तीनों थ्योरीज में से कौन सी थ्योरी सही लगी। और हाँ, वीडियो को लाइक करना यार, काफ़ी मेहनत लगी है इस वीडियो को बनाने। और हाँ, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लो और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको हमारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
तो मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।